भाई जी भाई जी ये वीडियो देखो। ए फौजी, ये बच्चे मेरे कब्जे में और मेरा आदमी जो तेरे पास है उसको छोड़ दे, मैं इन बच्चों को छोड़ दूंगा। आमिर, तुम इस बॉर्डर का ध्यान रखो और इस गद्दार का भी। मैं भी आता हूँ। ए फौजी, मेरा भाई तुम सबको मार देगा। अगर तू उन बच्चों की सलामती चाहता है तो मुझे मेरे भाई के पास पहुंचा दे। मैं पहुंचाऊंगा तुझे तेरे भाई के पास। आमिर, तुम इन बच्चों को पकड़ो। नहीं। ऐसे बहादुर वीर जवानों के लिए कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना।